यहाँ ये सुकड़ू, ये बंटा और ये चुगलू खड़ा होता है, जिसे देखकर तो लंबू वही छिप जाता है। तभी यहाँ ये सुकड़ू को खाना देने के बाद चंपा दूसरी थाली में खाना लेती है, क्योंकि अभी ये बंटा और ये चुगलू बचा होता है, जिनको देखकर तो अब ये लंबू अपने कपड़े उतारने लगता है। तभी चंपा खाना लेकर इस बंटा को भी दे देती है और फिर से तीसरी थाली में खाना लेने लगती है, क्योंकि अभी चुगलू बचा होता है। इतने में यहाँ तो ये लंबू अपने शरीर पर सीमेंट पोतने लगता है, ताकि ये भी सफेद हो जाए और जल्दी ही लंबू इन जैसा बनकर इनके साथ ही खड़ा हो जाता है, जिससे चंपा को तो कोई दिक्कत नहीं होती, जो तो एक और थाली में खाना लेकर लंबू को भी दे देती है और इनसे खाना खाने को कहती है। इतने में वही ये बॉक्सर डॉक्टर बनकर आता है, जो तो लंबू को पहचान कर अब जो लंबू के साथ करता है उससे पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो इसकी लंका